नमस्कार, कैपिटल टीवी का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। लोकसभा में गौतम अडानी को लेकर राहुल गांधी ने जब से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा है, जमकर विवाद हो रहा है। राहुल गांधी अपने बयान को लेकर बुरे तरह से फंस गए हैं। ऐसे फंसे कि उन्हें दिल्ली छोड़कर केरल भागना पड़ा। लेकिन केरल पहुंचने पर भी राहुल गांधी चुप नहीं रहे। मीडिया के सामने थे तो एक बार फिर उन्होंने अडानी मुद्दे पर पीएम मोदी को घेरा। राहुल ने कहा कि अभी तो ऐसा लगने लगा कि अडानी और अंबानी की बात करना ही पीएम का अपमान है। इतना ही नहीं, राहुल गांधी ने पीएम मोदी के बॉडी लैंग्वेज पर भी लोगों को ध्यान देने को कहा और बोला कि जब वो बोल रहे थे तो पीएम मोदी के हाथ कांप रहे थे। पर इसी बीच अमित शाह ने राहुल गांधी की बोलती बंद कर दी है। तो वो कैसे, बताएंगे आपको कि कैसे राहुल गांधी केरल में भी फंस गए हैं। इसी पे चर्चा करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं कैपिटल टीवी के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। राहुल गांधी केरल जाके भी बाज नहीं आ रहे हैं, फिर से उन्होंने अडानी मुद्दे पर पीएम मोदी पर हमला बोल दिया। बिल्कुल, और अडानी मुद्दे पर हमला बोलने से कांग्रेस की उस वैचारिक परिवर्तन की बात सामने आई, जिस तरीके से केरल जाके भी राहुल गांधी कांग्रेस में विवाद पैदा कर गए। केरल में वो कांग्रेस की बात कर रहे थे, संगठन बनाने की चर्चा कर रहे थे, लेकिन उस समय बैठक में दो और चर्चाएं हुई। वहां पर कांग्रेस के नेता इस बात के लिए कंफ्यूज हैं कि क्या वो कम्युनिस्ट पार्टी को विरोध करें, उसके खिलाफ मोर्चेबंदी करें, या फिर कम्युनिस्ट पार्टी के साथ गठबंधन हो जाएगा। क्योंकि अभी चर्चा हो रही थी वहां पर कम्युनिस्ट पार्टी और कांग्रेस के बीच चल रही परेशानियों को लेकर। लेकिन उसी समय विषय बदल गया और ये राहुल गांधी से पूछा गया कि भाई कांग्रेस और कम्युनिस्ट पार्टी एक दूसरे के विरोधी है या एक दूसरे के साथ है। क्योंकि कांग्रेस में और कम्युनिस्ट पार्टी में केरल में तो एक दूसरे का विरोधी है। एलडीएफ और यूडीएफ है। जब एलडीएफ की सरकार है तो यूडीएफ में, जिसमें कांग्रेस पार्टी सबसे बड़ी है और साथ में गठबंधन है दूसरी पार्टियों के साथ, वो वहां पर सरकार के खिलाफ जाती है। लेकिन दूसरी तरफ त्रिपुरा में आप गठबंधन करके रखे हैं, सीपीएम के साथ गठबंधन है। वहां पर कांग्रेस पार्टी और कम्युनिस्ट पार्टी दोनों को झंडे साथ में लहरा रहे हैं। राहुल गांधी वहां पर डर से प्रचार के लिए नहीं जा रहे हैं कि उसका असर वायनाड में क्या होगा, क्योंकि केरल की राजनीति बिल्कुल ही अलग तरीके की है। वहां पर संघ जो पहले से पैठ बनाए हुए है, लंबे समय तक संघर्ष कर रही है, फिर भी भारतीय जनता पार्टी अपना बेस बहुत मजबूत नहीं कर पाई है। वहां पर कम्युनिस्ट पार्टी और एंटी कम्युनिस्ट पार्टी की राजनीति चलती है। तो कम्युनिस्टों की राजनीति के खिलाफ कांग्रेस को समर्थन करने वाले लोग हैं। वो एक वैचारिक कैडर है वहां पर। लेकिन वहां पर जब लोगों को यह पता चलता है कि कांग्रेस तो विचार विहीन, रीढ़ विहीन पार्टी है, जहां जहां मौका मिलता है ये कम्युनिस्टों को साथ लेते हैं, जहां जहां मौका मिलता है वो उसका विरोध करते हैं। पश्चिम बंगाल में जब कम्युनिस्ट पार्टी और कांग्रेस के बीच गठबंधन हुआ था तो उस समय भी केरल में यही मुद्दा उठा था, और अब जब त्रिपुरा में ये गठबंधन चल रहा है तो उस समय भी यही मुद्दा उठ रहा है। लेकिन ये पहली बार हुआ कि जब वहां त्रिपुरा में गठबंधन के तरफ से प्रचार किया जा रहा है और राहुल गांधी केरल चले जाते हैं, क्योंकि ये पहले नहीं जाते थे। पहले ऐसी स्थिति में कि पश्चिम बंगाल में चुनाव होने वाला है तो केरल से दूरी बना के रखो ताकि वहां के सवालों का जवाब देना न पड़े। और इसलिए इस बीच जब वो त्रिपुरा चुनाव प्रचार के लिए नहीं जा रहे हैं, पीएम मोदी भी गए, अमित शाह भी गए, जेपी नड्डा गए, सारे लोग भारतीय जनता पार्टी के चुनाव प्रचार वहां कर रहे हैं, कम्युनिस्ट पार्टी के नेता चुनाव प्रचार कर रहे हैं। कांग्रेस का कौन सा बड़ा नेता वहां पहुंचा है? राहुल गांधी इस बीच भारत जोड़ो यात्रा करके लौटे हैं। इनको तो अब ये बहाना भी नहीं होगा कि हिमाचल प्रदेश में चुनाव प्रचार इसलिए नहीं कर रहे क्योंकि वो भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं, गुजरात में प्रचार नहीं कर रहे क्योंकि वो भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं। अब तो इनके पास कोई बहाना नहीं है कि चुनाव हो रहा है त्रिपुरा में और प्रचार के लिए आप केरल में जा रहे हैं, क्योंकि आप डरे हुए हैं कि हमारा जो वायनाड क्षेत्र है कहीं वो हाथ से निकल, वो भी हाथ से न निकल जाए। तो इसलिए वहां के लोगों ने सवाल खड़ा करना शुरू कर दिया है कि आप कम्युनिस्ट पार्टी के प्रति अपना स्टैंड क्लियर करो, एक कंफ्यूजन में मत रखो, क्योंकि हमसे लोग सवाल पूछते हैं कि तुम किसके साथ हो। पर राहुल गांधी तो खुद कंफ्यूज्ड नजर आ रहे हैं इन दिनों। तो इसी कंफ्यूजन में वहां से भी ये खदेड़े गए। मीटिंग में राहुल गांधी कुछ बोल नहीं पाते,
इनको चुप रहने की सलाह दी जाती है कि आप इधर उधर की बातें करके लोगों को कंफ्यूज करो, कार्यकर्ताओं को कंफ्यूज करो और जवाब देने के लिए दूसरे लोगों को आगे बढ़ा दो। यही मुद्दा है कि जब कांग्रेस और कम्युनिस्ट पार्टी की राजनीति को लेकर केरल में सवाल उठने लगे तो राहुल गांधी ने अडानी का राग अलापना शुरू कर दिया, क्योंकि उन्हें लगा कि इस मुद्दे पर पूरी तरह से घिर चुके हैं। वो जवाब दे ही नहीं पाएंगे कि वो कम्युनिस्ट पार्टी के साथ हैं या विरोधी हैं। और ऐसे में एक दूसरा मुद्दा लाओ जो कम्युनिस्ट पार्टी को भी संतुष्ट कर सके, क्योंकि ये कैपिटलिज्म का मुद्दा उठा रहे हैं और अब ये मुद्दा क्रॉनिक कैपिटलिज्म का हो गया है, जोड़ तोड़ का, कि एक बिजनेसमैन के खिलाफ सरकार है या सरकार उसका साथ दे रही है। और इसलिए ये उस मुद्दे को केरल में उठा के ये चाहते हैं कि दूसरी तरफ कम्युनिस्टों को भी खुश रखने की कोशिश करो और कांग्रेस के नेताओं को भी भरमा दो कि अभी ये कम्युनिस्ट और कांग्रेस का मुद्दा नहीं है, यह वैचारिक मुद्दा नहीं है, ये मुद्दा तो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ है। अगर भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ केरल में भी तुम्हें समझौता करना पड़े तो समझौता कर लो, एलडीएफ और यूडीएफ दोनों एक हो जाओ। जबकि केरल में पहले से ही विवाद चल रहा है कांग्रेस के अंदर। एक के एंटनी का बेटा कांग्रेस छोड़ चुके हैं, शशि थरूर अपना राग अलाप रहे हैं, अलग दिशा में चल रहे हैं। कांग्रेस ने केरल के कांग्रेस कमेटी जो है उनसे दूरी बना रखी है। वो राहुल गांधी केरल में गए हैं, क्या उनकी मुलाकात शशि थरूर से होगी? वो सबसे मुलाकात कर सकते हैं, उनके जितने चमचे बेलचे हैं वो राहुल गांधी से मिलने पहुंच गए, लेकिन शशि थरूर से क्या वो मुलाकात करने के लायक है? वो नहीं करेंगे मुलाकात, क्योंकि इन लोगों ने शशि थरूर को अलग थलग कर दिया है और शशि थरूर भी ये मान कर चल रहे हैं कि केरल में अब वो अलग रास्ता अपनाएंगे, चाहे विकल्प उनके पास पार्टी बनाने की हो या किसी पार्टी में जाने की हो। लेकिन इसी बीच जब वो अडानी अडानी कर रहे थे तो इधर से अमित शाह की भी हुंकार सुनाई दी कि भाई अडानी के मुद्दे पर तुम इतना चीख चिल्ला रहे हो तो आके डायरेक्ट बात ही कर लो। क्यों संसद के अंदर तुम चाहते हो कि प्रधानमंत्री मोदी जवाब दें? जवाब देने के लिए तो हमारे पास नेताओं की लिस्ट तैयार है। अगर ये फिनांस मिनिस्ट्री का मसला है तो फिनांस मिनिस्टर जवाब देने के लिए तैयार है। बिल्कुल। निर्मला सीतारमण ने बार बार कह दिया कि सुप्रीम कोर्ट ने जो कंसर्न उठाया है उसका जवाब भी हमारे पास है। सुप्रीम कोर्ट में भी यही बात चल रही है कि आप बताओ कि निवेशकों का जो निवेश किया हुआ है वो इंटरेस्ट सुरक्षित है कि नहीं, और वो सुरक्षित कौन बताएगा? वो सेबी बताएगा। लेकिन तर्कों के साथ राहुल गांधी क्यों नहीं बातचीत करते, बहस करते, इस तरह के उटपटांग बयान करते हैं? अब वो कह रहे हैं कि पीएम मोदी के बॉडी लैंग्वेज को जरा ध्यान दीजिए। ये कैसे बयान है? देखिए, अगर तर्क होंगे, सबूत होंगे तो ये संसद में नहीं बात करेंगे, उसके लिए सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, क्योंकि इन्हें पता है कि सुप्रीम कोर्ट में जाने के बाद उनका जो तर्क है, सबूत है, वो आधार बनेगा और इनका पूरा सिस्टम जो पहले से चला आ रहा है उससे कहीं न कहीं इनको मोदी सरकार के खिलाफ कोई नए हंगामेदार खबर मिल जाएगी, कोई ना कोई ऐसे लॉजिक मिल जाएंगे जिससे फिर ये हंगामा कर लेकिन नोटिस का तो जवाब देना पड़ेगा ना। बिल्कुल, नोटिस का भी जवाब देंगे और सुप्रीम कोर्ट का भी जवाब देंगे। और इसीलिए अमित शाह ने कह दिया है कि भाग कांग्रेस रही है, हम नहीं रहे हैं। अगर कांग्रेस इस मुद्दे पर चर्चा, जांच, कमेटियां चाहती है तो वो सुप्रीम कोर्ट में पार्टी बने, सुप्रीम कोर्ट में जाकर वो याचिका दायर करे, जैसे 2 याचिकाएं दायर हो चुकी है, इस पर सुनवाई चल रही है, वो अपनी बातें वहां करे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में जो भी कहा गया उसका जवाब तो सरकार ने दे दिया। अब कांग्रेस का जवाब भी मिल जाएगा। अगर कांग्रेस जांच चाहती है तो जांच करवाए, क्योंकि इस जांच में जो रिपोर्ट्स आएंगे वो कांग्रेस के लिए खतरनाक होगा। लेकिन सरकार तो कह रही है कि कमेटी बनाई है, उन्हें कोई दिक्कत नहीं है। बिल्कुल दिक्कत नहीं है, वो कमेटी सुप्रीम कोर्ट की भी हो सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि भाई रिटायर्ड जज की कमेटी हो सकती है, उसकी जांच करेगी। वो जांच करने के लिए भाजपा भी तैयार है, सरकार भी तैयार है, और कांग्रेस अब इससे भाग रही है, क्योंकि उसे पता है कि अगर कमेटी की जांच होगी तो ये पता चलेगा कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट तैयार करवाने के पीछे कौन खड़ा था। बिल्कुल, बिल्कुल। और उसके बाद तो पूरा खेल ही खत्म हो जाएगा, जैसे राफेल के मसले पर हुआ था। ये चौकीदार चोर है चिल्लाते रहे और चौकीदार ने फिर से सत्ता पर कब्जा कर लिया। जी, बहुत अच्छे से आपने समझाया, बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद।
तो राहुल गांधी चारों तरफ से फंस गए हैं। राहुल गांधी को लोकसभा से नोटिस भी दिया जा चुका है, जिसका जवाब भी राहुल को देना है। पर नोटिस के जवाब पर मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि संसद में कुछ भी गलत नहीं बोला है, लोग चाहे तो गूगल भी कर सकते हैं। पर मीडिया के सामने बयानबाजियों का कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि राहुल गांधी पर अब कानूनी कार्रवाई जारी है। आप अपनी राय कमेंट करके जरूर लिखें। देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।